हाय गाइस, देखिए मैं आपको कोई कसम या एग्जाम में फेल होने का डर नहीं दिखाऊंगी और ना ही फोर्स करूंगी, लेकिन आपको अगर मेरी बात सही लगे तो प्लीज लाइक करना हो। देखिए सब यूट्यूब क्रिएटर्स के एफर्ट्स से समझती हूँ, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी सारे कंटेंट क्रिएटर्स एक तरफ, लेकिन रेसिपी कुकिंग क्रिएटर्स एक तरफ हैं, जो सबसे ज्यादा एफर्ट्स करते हैं। जैसे कि टाइमिंग का ख्याल रखना होता है, सारे इंग्रेडिएंट्स सही बारीकी से मिक्स करने होते हैं और सब सीन्स एकदम परफेक्ट शूट करना होता है, सही मेजरमेंट दिखाना होता है और फिर कंटेंट को डेकोरेटेड करना होता है, फिर एडिट, तब जाकर एक 60 सेकंड्स का शॉट तैयार होता है, जिसकी एडिटिंग में क्रिएटर का फुल 1 या 2 दिन निकल जाता है। और वो क्रिएटर आपसे बस एक लाइक की उम्मीद रखता है। क्या आप एक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब से उसको खुशी दे सकते हो?